दोस्तों, मेरा नाम है मनन ठक्कर और आप देख रहे हैं श्रीनाथ चैनल। तो मैं आपको आज ऐसी 2 टिप्स दिखाऊंगा कि कैसे ये रूबिक्स क्यूब आप सॉल्व कर सकते हैं, वो भी घर बैठे। सबसे इजी ट्रिक। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है पहला टिप। देखिए, ये पूरा का पूरा क्यूब अनसॉल्व्ड है, आप देख सकते हैं। तो हमें सिर्फ दो स्टेप ही करना है। पहले राइट अप, ऐसे करते जाइए तब तक जब तक कि ये आपका रूबिक्स क्यूब सॉल्व नहीं होता। करते ही जाइए। ये क्यूब आपको कहीं भी कभी भी किसी की शॉप में मिल सकता है। देखिए, करते जाइए। दोस्तों, ये बहुत ही इजी मैं आपको बताना हूँ। आप बहुत कंफ्यूज हो जाते हो कि ये पजल रूबिक्स क्यूब कैसे सॉल्व हो सकता है, वो वर्ल्ड रिकॉर्ड वाले कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आप टेंशन मत लीजिए। देखो ये होगा राइट हैंड अप। दोस्तों, आपके सामने ये मेरा रूबिक्स क्यूब कैसे सॉल्व हुआ, कैसा हुआ लगता। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन को दबाना मत भूलिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और आप मेरी ये नेक्स्ट वीडियोस देख सकते हैं। धन्यवाद। आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना जवाब मुझे दीजिए और मैं अगला वीडियोस ये क्यूब